कि आपकी मुर्गियों के जो अंडे ना देने की जो बेसिक वजह होती है वो सिर्फ और सिर्फ वक्त की कैलकुलेशन होती है। एक छोटी सी कैलकुलेशन है, सिर्फ आप दोस्तों की समझ में वो बात आ नहीं रही कि किस तरह करके हम इन 5 मुर्गियों में से मेरे पास 4 अंडे आए हुए हैं। अच्छा, कल जो है ना इनके अंडे थे तो बहुत शौक के साथ फीड खा रहे हैं। अब ऐसा क्यों है? अब आप दोस्त कहते हैं कि आपकी मुर्गियां फीड नहीं खाती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। दोस्तों, आपने मेरी बात बहुत ही गौर से सुननी है। देखें, इस वक्त आपको पूरे आसमान के ऊपर सूरज कहीं भी नज़र नहीं आ रहा और इस वक्त शाम के तकरीबन 6:30 बजे का या 6:15 बजे का टाइम है। पूरी छत के ऊपर भी आप दोस्तों को धूप नज़र नहीं आ रही। अब करना यह है कि कई मरतबा जो आप दोस्तों की ये कंप्लेन आ रही थी, अभी ये मुर्गी को हटा दें क्योंकि ये फीड इनकी रखी हुई है। बेसिकली यही मैंने आप दोस्तों को बताना है इस वक्त कि फ़ीड जो है ना वो हमने किस औकात में डालनी होती है। अक्सर आप दोस्तों की कंप्लेन ये आ रही होती है कि मुर्गियाँ जो है ना वो गर्मियों में अंडे देना कम कर गई हैं या छोड़ गई हैं। तो दोस्तों, उसमें जो बेसिक और बहुत ही ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट जो वजह है वो सिर्फ ये है कि आप लोग मुर्गियों को गर्म औकात में फ़ीड ऑफ़र करते हैं। अच्छा, अब उसका नुकसान क्या है? सबसे पहले आपने ये बहुत गौर के साथ मेरी बात सुननी है। पहले मैं इनको फ़ीड ऑफ़र कर दूं, उसके बाद जैसे ये फ़ीड खाएंगी मैं आप दोस्तों को डिटेल से बताता हूं। देखिए दोस्तों, इस वक्त आपको साफ नज़र आ रहा है कि मेरी मुर्गियाँ 5 की 5 और छठा जो मुर्गा है वो बहुत रगबत और बहुत शौक के साथ फ़ीड खा रहे हैं। अब ऐसा क्यों है? अब आप दोस्त कहते हैं कि आपकी मुर्गियाँ फ़ीड नहीं खाती, मेरी मुर्गियाँ इस वक्त लाइव फ़ीड खा रहे हैं। अब इसकी 2 वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि मैं जो सुबह की फ़ीड इनको ऑफ़र करता हूँ वो तकरीबन 6:15 बजे या ज़्यादा से ज़्यादा 6:30 बजे ऑफ़र कर देता हूँ। उस वक्त भी पूरी छत के ऊपर छाँव होती है और मुर्गियाँ पूरी रात की भूखी होती हैं, तो ये 15 से 20 मिनट में जो है ना अपनी सारी फीड को फिनिश कर लेती है। उसके बाद ये जो पानी है ये पूरा दिन इनके पास पड़ा रहता है। अब इस वक्त शाम के 6:30 बजे का टाइम है। अब वो तकरीबन जो सुबह के 6 और शाम के 6:30 तकरीबन 12 घंटे में मुर्गियों को अच्छी खासी एक तो भूख लग चुकी होती है, दूसरा इस वक्त जो इन्वायरमेंट है, जो इस वक्त टेम्परेचर है ये बड़ा बेहतरीन हुआ पड़ा है, हवा वगैरह भी चल रही है और धूप वगैरह भी नहीं है। तो अब मुर्गियाँ जो है ना दूसरी फीड एक तो भूख की वजह से इंतहाई तेज़ी के साथ खा रही हैं और दूसरा ये जो एक ठंडा टेम्परेचर है इस वक्त, इसकी वजह से मुर्गियाँ अपनी फीड का इंटेक ले रही हैं। तो असल में आपने एक छोटी सी देखें चीज़ है, एक छोटी सी कैलकुलेशन है, सिर्फ आप दोस्तों की समझ में वो बात आ नहीं रही कि किस तरह करके मैनेज करना है। अब इस वक्त मैं ऑफिस में गया हुआ था, इसी वक्त आया हूँ, मैंने आके ही मुर्गियों को फीड डाली है। लेकिन ये देखें कि माशाल्लाह इस वक्त हम इन 5 मुर्गियों में से मेरे पास 4 अंडे आए हुए हैं। अच्छा, कल जो है ना इनके अंडे थे 2, तो मुझे थोड़ी सी हुई भी कि कम से कम 3 अंडे आने चाहिए थे, लेकिन वही बात है तकरीबन कोई 30 घंटे के प्रोसेस के तहत इन्होंने आज जो है ना 4 एग्स दे दिए। तो एग की रेशो बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं हुई। सिर्फ वो एक टेक्निकल चीज़ है जो जहन में लाने वाली बात है कि आपने ठंडे औकात में इनको फीड ऑफ़र करनी है। ठंडे वक्त में फीड ऑफ़र करने का फ़ायदा ये है कि अगर फ़र्ज़ करें इन्होंने थोड़ी सी छोड़ भी दी तो ये 7 या 7:30 बजे तक, चूँकि मौसम गर्म नहीं होगा, धूप नहीं निकली होगी, तो जो इनकी फीड है ये खुशक भी नहीं होगी, इसको धूप नहीं लग रही होगी, तो ये फ्रेश रहेगी, इसमें नमी जो है ना वो रहेगी। मुर्गियाँ इसको आधे पौने घंटे बाद ठहर के भी खा सकती है और इसी तरह सुबह भी ऐसा वो कर सकती हैं। लेकिन अगर आप दोपहर के या सुबह के 7-8 बजे फीड ऑफ़र करते हैं या शाम की जो फीड है वो 4-5 बजे ऑफ़र करते हैं, तो मौसम में इंतहाई ज़्यादा उस वक्त गर्म होता है और आपकी जो फीड है मुर्गियाँ वो एक तो उस गर्मी की वजह से नहीं खाएंगी और प्लस जो बच जाएगी वो उस मौसम की शिद्दत की वजह से ख़राब भी हो जाएगी। तो इसका दोहरा नुकसान होगा आपको। ये सिर्फ समझने वाली बात है कि आपकी मुर्गियों के जो अंडे ना देने की जो बेसिक वजह होती है वो सिर्फ और सिर्फ वक्त की कैलकुलेशन होती है। इसमें आप दोस्तों ने इन 2 चीज़ों का लाजमी ख्याल करना है कि एक तो ठंडे टाइम में आपने फीड इनको ऑफ़र कर देनी है, फीड को किसी भी तरीके से आपने ख़राब नहीं होने देना, ख़राब होने से आपने बचाना है और इनको तकरीबन 7 से 8 घंटे की भूख दे के एक फीड में फिर दूसरी फीड आपने लगानी है। तो मुर्गियाँ एक तो फीड बहुत शौक से खा लेंगी और अपनी फीड को फौरी तौर पे ख़त्म कर देंगी और इसी तरह इंशाल्लाह आपको अंडे की पैदावार भी मिलना शुरू हो जाएगी। उम्मीद है ये छोटी सी वीडियो आप दोस्तों को पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए सस्ती, म्यारी और बेहतरीन घरेलू टिप्स लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।